गाइस व्हाट इज अप, दिस इज अंकुर। आई होप आप सब लोग एकदम ठीक हो गए। तो आज हम जा रहे हैं वाशी अपना नया गेमिंग सेटअप खरीदने के लिए। तो आज देखते हैं हमारे साथ कौन कौन है। तो आज हमारे साथ है, देख लो, हरिजादा, हाय, महेश ब्रो, आकाश भाई, अमर भाई। लेट्स गो। Don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees. You're driving out. फाइनली हम गेमिंग पीसी खरीदने के लिए जा रहे हैं। वो आज दिन आ गया है, बस कुछ 5 मिनट है, हम लोग वाशी पहुंच जाएंगे। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आज हमारा गेमिंग पीसी देखने के लिए। ऐसा लग रहा है कब घर पे लेके जाएंगे, कब ज्वाइन करेंगे और कब हम गेम खेलना चालू करेंगे। फेवरेट गेम तो मालूम होगा सब लोग का, पबजी। हेडशॉट कैसे देते ब्रो हेडशॉट? पट्टा से हेडशॉट। Can I follow you back to your room? Watching you blooming. Words are wasted on me. Can I follow you? हम वैसे पहुंच गए, 120 सेकंड में पहुंच जाएंगे। समझ रहे हो समझ रहे हो ना। तो आपको एक सीन बताता हूँ। मैं जब लास्ट टाइम आया था इधर पीसी का कोटेशन निकलने के लिए, तो इधर महानगर पालिका के स्टाफ लोग घूम रहे थे। जिन लोग ने मास्क नहीं पहना ना, उनके लिए उनको फाइन मारने के लिए। तो इधर मास्क तो इधर कंपलसरी है, और मैं मास्क पहन के आपके साथ बात करूँगा तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। इसके लिए अपन काम ज़्यादा करेंगे, बात कम करेंगे। लेट्स गो। आईस्क्रीम आहे, आईस्क्रीम हो, ते क्रीम नसतात ते मोठ्यापेक्षा। चल झूठा। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ, Baby, is the game over?
मुश्किल रास्ते आखिर सही मंजिल तक पहुंचा देते हैं। तो हम भी यूट्यूब पे आ चुके हैं, अब होगा ना मजबूत वाला राडा। तो अगर ये ब्लॉग में आपको कौन सा पार्ट पसंद आया रहेगा ज़रूर कमेंट करके बता देना। और हमने हमारे पीसी में कौन से पार्ट असेंबल किए ज़रूर उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाले, आप ज़रूर चेक करो। चला मग भेटू आता पुढच्या ब्लॉगमध्ये।